तेजस्वी अभी हवा आने वाला है क्लियर किस चीज में अभी बोल रहा है किस बारे में अभी तेजस्वी का मांग रहा है तेजस्वी यहाँ से सरकार भी बनाने जा रहा है सरकार जो थी अभी नीतीश कुमार का सरकार डेवलपमेंट कुछ किया है कुछ नहीं किया सिर्फ भ्रष्टाचार इसमें भ्रष्टाचार बड़ा जहाँ जाइए वहाँ घुसखोरी हम लोग तो भूख से मर रहे हैं कमाई धमाई कुछ नहीं है जो बालू बेलचा में कमाते थे वो सब कमाई बंद है सरकार बंद किए हुए हैं हम लोग का क्या कमाई है जो पॉकेट ढीला है ओहो में से जब कुछ है वो करे तो जगह जमीन बेच के हम लोग रसीद कटा रहे हैं तो मोटेशन करा रहे हैं तो यह करा रहे हैं तो वह करा रहे हैं यानी इतना बारा ना पलाड़ा उखाड़ दिए हैं कि हम लोग खर्चे में बिके हुए बिहार में जो भी पब्लिक है खुशहाल होना चाहिए किसको चाह रहे है अब लोग पार्टी के कोई भी हो एक मिनट इस जगह लेकिन किसी का सरकार बनेगा तो हम देते हैं का लेकिन सरकार बन रहा है अलग पार्टी का राघोपुर क्षेत्र से यहाँ पर पब्लिक के कुछ देवे नहीं करते कुछ दे ही नहीं रहे हैं तो क्या किया जाए पब्लिक लोग तो यहाँ बेरोजगारी होकर मर रहा पूरा बेरोजगारी सब बैठल है सब कमाने वाला पाँच सौ रुपया तीन सौ रुपया बेल्चे चलाते कोदारिये पारते हैं। बिहार तो में क्या है बालू छोड़कर है क्या आप बालुए बंद किए हुए हैं। आप हमको रोजी रोटी बंद कर दीजिएगा तुम तो कहाँ से जिएंगे खाएंगे पब्लिक खुशहाल चाहिए पब्लिक के रोजी रोटी आप बंद करके खड़ा करके आप दो वह दो वो करो रसीद कटाओ बुटेशन कटाओ

তেজস্বী যাদব মুখ্যমন্ত্রীর পদপ্রার্থী হাওয়া কোন দিকে টেন্ট কোন দিকে যাচ্ছে সেটা কিন্তু আমরা বাংলার মাটি থেকে যেমন তুলে ধরেছি দু হাজার একুশের নির্বাচন ফলাফল আরেকদিকে আমরা সেই দু হাজার পঁচিশের যে নির্বাচন বিহারের মাটিতে শুরু হতে চলেছে আর অল্প কিছুক্ষণের মধ্যেই আপনারা জানবেন অল্প কিছুক্ষণের দিনের মধ্যেই ফল প্রকাশ হবে দু যে পঁচিশের যে ফল প্রকাশ নির্বাচন কে সরকার করতে চলেছে কে সরকার গড়বে সেটা কিন্তু প্রশ্ন লাখ টাকার মানুষের বাংলা তথা বিহারের মানুষের চোখ রয়েছে এই মুহূর্তে যে প্রশ্ন রাখবো কে হল বা নি ঠিক বা ঠিক বাচুয়েশন হয় মহল কে হয় হাওয়া আনে বলা ক্লিয়ার কি চিজে আল রাখ किस बारे में अभी तेजस्वी का मांग रहा है तेजस्वी यहाँ से तो सिर्फ निकाल रहा सरकार भी मनाने जाना है सरकार जो थी अभी नीतीश कुमार का सरकार डेवलपमेंट कुछ किया है कुछ नहीं किया सिर्फ भ्रष्टाचार इसमें भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार बढ़ोत जहाँ जाइए वहाँ कुछ खोरी अभी अभी जो सरकार तेजस्वी आने वाला है मतलब आप लोग चाह चार आए क्या उसको मांग है पूरे मांग क्या उसको चाह रहा है उसके पास तेजस्वी जॉब निकालता है जॉब देगा उसके पास अभी जो आप लोग जो प्रतिश्रुति दिया है कुछ है, आप लोग हम लोग सोचा है बहुत सारे मुद्दा क्या मुद्दा है आप लोग माय योजना है सब लागू करेगा लालटेन का आप लोग गरीबों की पार्टी है कथा बोल विभिन्न मानुष संगी तारा क्योंकि एक ही भावे कथा बोलन जो लाल अर्थात तेजस्वी यादव तरह পার্টি অর্থাৎ নীতিশ কুমারের লালু প্রসাদের পার্টি অর্থাৎ আর জেডি রাষ্ট্রীয় জনতা দলের কিন্তু চাইছে মানুষ কিন্তু আবহাওয়া সেদিকে ট্রেন্ড আছে আমরা আরো মানুষের সঙ্গে কথা বলবো যারা এখানকার যারা যারা ওতপ্রত ভাবে যারা নেই যারা রাজনীতির সঙ্গে জড়িত নেই তারাও যেমন দিকে রয়েছে আরেক দিকে আমরা বিভিন্ন মানুষের সঙ্গে কথা বলবো বিভিন্ন শ্রেণী পেশার মধ্যে মানুষের সঙ্গে কথা বলবো তারা কি বলছেন কোন দিকে তারা চাইছে সেটা কিন্তু রাজনীতির সমীকরণ টেন যাবে বিভিন্ন শ্রেণী পেশার মানুষ তাদের আবহাওয়া তাদের প্রতিশ্রুতি কি আছে তাদের যে কষ্ট তাদের কিভাবে মানুষ সেটা কিন্তু তুলে তাদের কাছে বার্তা রয়েছে কি বার্তা রয়েছে সরাসরি আমরা আপডেট নেবো কেসে হ্যালোক কেসে হে থোড়া আমলোক আম কেসে হে আমলোক তো ভুখ সে মর রে হ্যাঁ কমাই ধমাই কিছু নেই जो बालू बेलचा में कमाते थे वो सब कमाई बंद है सरकार बंद किए हुए हैं हम लोग के क्या कमाई है जो पॉकेट ढिला है ओहो में से जब कुछ है वो करे तो जगह जमीन बेच के हम लोग रसीद कटा रहे है तब मोटेशन करा रहे है तो यह करा रहे है, तो है तो वो करा रहे है यानी इतना बारा ने पलाड़ा उखाड़ दिए हैं कि हम लोग खर्चे में बिके हुए हैं तो आप लोग क्या चाह रहे हैं अभी जो सरकार खुशहाल चाह रहा है पब्लिक खुशहाल से होना चाहिए बिहार में जो भी पब्लिक है खुशहाल होना चाहिए किसको चाह रहा है अब लोग पार्टी के कोई भी हो एक मिनट इस जगह लेकिन किसी का सरकार बनेगा वोट तो हम लोग देते हैं आरजेडी का लेकिन सरकार बन रहा है अलग पार्टी का राघोपुर क्षेत्र से यहाँ पर पब्लिक के कुछ देवे नहीं करते कुछ दे ही नहीं रहे हैं तो क्या किया जाए पब्लिक लोग तो यहाँ बेरोजगारी होकर मर रहा पूरा बेरोजगारी सब बैठल है सब कमाने वाला पाँच सौ रुपया तीन सौ रुपया बेलचे चलाते कोदारिये पारते हैं बिहार में क्या है बालू के है क्या आप बालुए बंद किए हुए हैं आप हमको रोजी रोटी बंद कर दीजिएगा तुम तो कहाँ से जिएंगे खाएंगे आ? अभी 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 हम अभी लोग अभी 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 देख रहा है जो जो तेजस्वी का हवा माहौल चल रहा है अब आ, लोग बोल रहा है आ, तो तेजस्वी तो के पास आप लोग क्या मतलब मैसेज देना देंगे क्या प्रतिश्रुति देंगे क्या मुद्दा दे, मुद्दा लेके आप लोग, लोग बोलेंगे कर देंगे कि लीक के वोट देंगे आपको नाम से या जिसको वोट देंगे उसको लिख देंगे बैलेट पेपर पर लिख देंगे मोहर मारे वाला था अभी ए चल रहा है एवी में बता नहीं रहा है बक्सा में कि बता वोट किसको कट के गया हम ललटन चापे या कमल चापे तो कट के वोट जाना चाहिए वो हाँ। दिखा देवे हाँ। कि पब्लिक के भरोसा हो जाए कि हम आपका वोट दिए बीजेपी के देने वाला पार्टी बीजेपी के देगा जो आरजेडी के देने वाला है वो आरजेडी के देगा जिसको कांग्रेस के देना है कांग्रेस के देगा जदयू के देना है जदयू के देगा एक ही वोट तो नहीं है सबके पास पब्लिक खुशियाल चाहिए पब्लिक के रोजी रोटी आप बंद करके खड़ा करके आप यह दो, वा दो वा करो रसीद काटाओ बुटेशन कटाओ दुनिया संसार कराओ यानी कि जमीन के खरीद बिक्री के बंद करा दिए क्या कर रहे हैं सरकार लोग मार ही नहीं रहे हैं अभी का सरकार जो है हम लोग बोलने चाहेंगे बोलने चाह रहा है जो सरकार है गरीब को मार रहा अब आप लोग हर पेट रोटी नहीं खा पा रहे कमाई मजदूरी बंद भेल है मजदूरी बंद भेल है बेलचा चलाते थे तो सौ दो सौ रुपया कमा लेते थे अभी जैसे भी चल रहा है वो हमें कोई उपाय नहीं है नाव पर हम लोग के पुलिस घेर घेर के मारता है तो जबकि इतना पानी में टोकरी उठाने जाते हैं इससे भी बढ़ के दुख होता है कहीं इससे भी के दुख होता है जिसको कि दहाज उड़ा के बीस दरिया में आप लोग पकड़ते हैं प्रशासन लोग उग्रवादी है क्या है प्रशासन तो लोग बोल है प्रशासन लोग बोल रहा है, है जेल खेल रहा थे वो रहे से पूरा लॉकडाउन में इस सब में उसमे रोजी रोटी तो आप बंद देती है कमाइए मेरा आप लोग बहुत परेशान है अभी बहुत हाँ। ज्यादा परेशान है बिहटा से लेके टोटल लाल वालू से लेके आई गंगा वालू काट के हम लोग भरा भर के जीते थे मजदूरी करते हैं है माथा पर दौरी कोदारी से उसके रोजी रोजगार बंद है अभी अभी क्या चाह रहा है सिचुएशन बदल जाए हम लोग के हाँ बदल जाए हम लोग की खुशहाल चाहे हम लोग दो रुपया कहीं कमाए जाए किसी के पिलिंथ में बालू भरते थे तो सौ पचास रुपया लेते थे हजार पाँच सौ लेते थे एक हाईवा बालू गिर गया तो उसको फेंकने में पाँच सौ रुपया लेते थे बगल का है दुराहुत का है तो दूर धुलाई लेते थे उस सब मजदूरी तो मेरा बंद भेल भेला हम तो लोग कहाँ जाएंगे पढ़ल लिखल तो है नहीं कि कोई काम करें आप लोग ये ले, माइक लेके चाहे कुछ लेके ड्यूटी करें नौकरी टोकरी तो कुछ दे नहीं रहे दे भी रहे तो रुपया ले जाओ पाँच हजार किस्ती पर मिलेगा छह हजार रुपया अगला साल लेंगे सब लेगा बारह सौ था हम लेंगे एक हजार बाकी लेंगे तो आप हमको डुबा ही रहे कि उगा रहे हैं पहले जवाब दीजिए अब एक बार जो सवाल पूछेंगे आपको यहाँ पे चुनाव जो सही से होता है सही से मतलब चुनाव होता है अच्छा चुनाव होता है चुनाव पुलिंग तो वोटिंग ठीक हो रहा है शांति चपाटी होता है चोरी चपाटी कुछ नहीं किसी के नहीं प्रशासन बहुत ज्यादा रहता है हम लोग देखना चाहते हैं ए में कि हमारा वोट यहाँ से कट गया कट के आप लोग ए में सोच रहे होगा हम लोग एबीएम में कोई देखा देखने चाहेंगे हाँ देखना चाह रहे हैं कि वोट कट के बॉक्स में चला गया हाँ, देखना चाह रहा है हम लोग के बूथ पर असिस्टेंट बंद होना चाहे ऐसी ऐसी आप लोग जो ईवीएम है वो मशीन का बदल के आप लोग स्टम मार के मोहर मार के आप बोलना चाह रहा है ईवीएम नहीं चाह रहा है आप लोग बैलेट चाह रहा है नहीं हम लोग था नहीं लगता है कुछ भी की क्या हुआ मशीन में चोरी होता है आप लोग बोल रहे हाँ बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा का आपको वोट कह गो मिलता है अब हाई कह गो है अरे बट बटन दबा टोन पता जाता है मारने की कमल पर ऐसे होता है हाँ करता है होबो करता है लाखों के संख्या में हम लोग खाना कभी था। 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 अभी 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 आप लोग चारा आरजेडी को लालटेन को चारा है तो ऐसे होगा तो लालटेन नहीं आ पाएंगे सरकार में आएंगे आएंगे सरकार में आरजेडी तो बालू खुलियाम चालू कर देंगे कि जिसको जहाँ से कमाना है अपना खेत काट के ले जाओ गंगा जी का रेत काट के ले जाओ बेच के आओ दस रुपया कमाएगा तो तुम्हारा बाल बच्चा खाएगा हरियर रहेगा और वो कमाइए बंद कर दिए रोक लगा दिए पुलिस लगा दिए कि कोदारी जा रहा है तो उसको पकड़ो okay. मजदूर के क्या उग्रवादी बना रहे हैं एक बात पूछेंगे आप वो देखिए मोदी या मोदी जी आ रहा है यहाँ पे आप लोग बिहार में बोल रहा है लालू का प्रशासन में अभी जंगल राज था अभी जंगल नहीं चाहेंगे आदमी लोग जंगल राज जो कर रहे हैं उन लोग अभी उन लोग के दावे के अपन शासन चलाना चाह रहा है चला रहे हैं सत्रह बरस पंद्रह बरस से चला रहे हैं लेकिन पब्लिक कोई खुशहाल नहीं है जो नेतागिरी बिहार है वही नीतीश के सरकार कोई खुशी नहीं है आप लोग कोई खुशी नहीं है मैं गठबंधन में आया था इधर कितना बढ़िया चलाया बालू चालू कर दिया तो कहा कि चार इंची रोड पर बालू हो गया टोल टैक्स के पास सुनिये ना तो बालू तो झर के गिरबे करता है डाला भर के ले ही जाता था झाक के ले ही जाता था फिर भी इतना चेकिंग लाइसेंस दो ई दो, दो फिटनेस दो प्रदूषण दो इतना चेकिंग इतना कराई क्या हर कोई के मोदी जी के पास कमी नहीं है अमित शाह के पास कमी नहीं है नीतीश कुमार के पास कमी नहीं है लालू यादव के पास कमी नहीं है किसको नेता के पास किसको आपके पास कमी नहीं है कुछ ना कुछ कमी जरूर होगा अब वहीं से आपको लगे तिरने इधर चलो उधर चलो लगे पिर् ऐसा सरकार नहीं चाहिए पब्लिक पाबलिक खुशिया अब आप कौन से क्षेत्र में है राघोपुर क्षेत्र है राघोपुर में है हम राघोपुर मानुष कथा बोलते तारा कितु मध्य आंतु परिष्कार যে এই যে সরকার রয়েছে এন ডিএ যে সরকার রয়েছে নীতিশ কুমারের সরকার রয়েছে তারা কিন্তু মানুষের রুজি রুটি যে রয়েছে সেই রুটি কিন্তু সেইভাবে করে খেতে পারছে না মানুষ কষ্টের মধ্যে আছে ঠিক মতো তারা পেটে অন্ন দিতে পারছে না কিন্তু তারা বেশিরভাগই মানুষ কিন্তু আর সরকার অর্থাৎ লাল টেনকে চাইছে অর্থাৎ আর জেডি রাষ্ট্রীয় জনতা দলকে চাইছে মানুষ কিন্তু আবহাওয়া সেটাই বোঝে যাচ্ছে বেশিরভাগই মানুষ তারা কিন্তু সেটাই চাচ্ছে অসহায় খেটে খাওয়া মানুষরা তারা কিন্তু সেটাই বলছে যে আগামী দিনে সরকার বদাল বদলে যাবে অর্থাৎ আহ চোদ্দ তারিখ নভেম্বর 14 নভেম্বর যে ফল প্রকাশ হবে সেই ফল প্রকাশে কিন্তু তারা আর আরজেডি সরকারকে চাইছে বেশিরভাগই মানুষ আপডেট পেতে Abtak Khabare চোখ রাখুন Redefine the way you live with elegance, comfort and timeless design. From classic wooden charm to modern luxury, find everything that makes a house feel like home. Furniture Gallery Premium where style meets comfort. আপনার শখের বাড়িটিকে সুন্দর করে সাজাতে চান? চিন্তা কি? আজই তো মুশকিল আসান। বাড়ি সুন্দর করে সাজাতে হলে প্রয়োজন টাইলস আর টাইলস মানে নির্ভরযোগ্য একটি নাম যোগেন্দ্র সিং গ্রানিটো নমস্কার আপটাক নিউজের সবাই সব দর্শকজনকে আমরা নমস্কার জানাই আমাদের স্টোরের প্রতিষ্ঠানের নাম হলো যোগেন্দ্র সিং গ্রানিটো আমাদের এই প্রতিষ্ঠান নহেটি গরিফা যেটা পাঞ্জাব ন্যাশনাল ব্যাংক আছে গরিফা ব্রাঞ্চ তার ঠিক বিপরীতে আছে আমাদের এই প্রতিষ্ঠানে আপনারা টাইলস মার্বেল ওয়্যার ফসেটস সব কিছু পাবেন এবং ন্যায্য মূল্যে পাবেন আমাদের এই প্রতিষ্ঠান সব বর্গের মানুষ এবং সবারের জন্য রইল আপনারা নিশ্চয়ই আসুন আমাদের এই প্রতিষ্ঠানে আশা করি আপনাদের আপনারা সবাই ডিজাইন আজকের যুগে যত নতুনগুলো নতুন ডিজাইন আছে সব কিছু আপনারা আমাদের কাছে পাবেন আপনাদের স্বপ্ন যেন পূরণ হোক তার জন্য আমরা দায়বদ্ধ নমস্কার